इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। ये है अदरक, इसे ग्रेट करके इसका रस ले लीजिए। फिर इसे हल्का सा गर्म करके इसे ठंडा करें। फिर इसमें 1 चम्मच शहद और 1 पिंच काली मिर्च पाउडर डालकर पिए। इसे पीने से आपकी खांसी चाहे कोई भी हो, वो सूखी हो, चाहे गीली हो, चाहे कफ हो, आप अच्छे से ठीक हो जाएंगे। आपकी खांसी एकदम गायब हो। अमरूद को कट करके इसके पीसेस कर लीजिए। अब इसे आग पर सेक कर 1 पिंच काला नमक लगाकर खाएं। आप दिन में 2 पीस भी खा सकते हैं। 5-6 दिन लगातार ऐसा करने से आपकी पुरानी से पुरानी खांसी और पुराने से पुराना जुकाम भी ठीक हो जाएगा। 100% इसका आपको रिजल्ट मिलेगा।